दोस्तों इनसे मिलिए, इनका नाम लिवर किंग है। यह रोजाना कई किलो कच्चा मांस खाता है और हैरानी की बात यह है कि ये डेली कच्चा मांस खाता है। यह किसी भी जानवर का बोन मैरो और लिवर खा जाता है। दोस्तों यह पानी की जगह जानवर का खून पीना पसंद करता है। यह केवल मांस का सेवन करता है। इस आदमी के साथ साथ इसकी पूरी फैमिली कच्चा मांस खाती है। यह व्यक्ति अपनी लाइफ में बहुत सीरियस रहता है। यह अपने आप को फिट रखने के लिए ज्यादातर वर्कआउट करता रहता है और अपनी फैमिली को भी वर्कआउट करवाता है, जिससे इसकी पूरी फैमिली फिट रह सके। इस व्यक्ति का मानना है कि आजकल के इंसान बहुत कमजोर है, उनके अंदर इम्यूनिटी नहीं है और ना ही उनके अंदर ज्यादा ताकत है। इसलिए हमें कच्चा मांस खाना चाहिए ताकि हमें पहले जैसे स्ट्रॉन्ग और पावरफुल हो सके।